शास्त्र के अनुसार यदि मन का संकल्प हो तो उचित है, और शास्त्र के विरुद्ध हो तो अनुचित है। और ये सब कोई कह सकता है कि आपके हृदय में आपका मन गलत जब कहता है तो अंदर से उत्तर आता है गलत है। एकांत वृत्ति से देखो, जब तुम गलत चल की चेष्टा करोगे तो एक आवाज अंदर से आएगी, गलत है। पूछने की जरूरत नहीं, उस आवाज को मान लो। सही है तो हृदय शीतल होगा।